हेलो गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आप ये बाइक देख रहे होंगे, इसके पिछले पहिए में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है चींची की। तो हम बताएंगे इसे कैसे ठीक करें। पहले इसे खोलते हैं हम। तो ये खोल लिया हमने इसका पहिया। फिर आपको ब्रेक शू चेक कराएंगे इसके। तो ये इसके ब्रेक शू हैं, इसके वजह से ये चींची की आवाज़ करते हैं बहुत ज़्यादा। तो इनमें पानी पहुँच जाता है अक्सर, तो ज़्यादा ही आवाज़ करते हैं सुबह सुबह के टाइम पे। तो हम इसे करते हैं ठीक। तो सबसे पहले हम इसके ब्रेक शू निकालेंगे। तो हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे इस पे दोनों तरफ, दोनों ब्रेक शू पे, ताकि हमें पता रहेगा कि इस तरीके से हम सेट थे यहाँ पे। तो इस तरीके से कर लेना है हमें। तो इस तरीके से हम निकालेंगे पहले इसके ब्रेक शू दोनों। तो ये हमने निकाल लिए हैं। तो ये देख रहे होंगे बहुत ज़्यादा लाइनिंग बन गई है इन पे, ये तो दिखाई दे रहा होगा। तो इसकी वजह से चिकने पड़ जाते हैं ब्रेक शू। तो ये बहुत ज़्यादा चींची की आवाज़ करने लगती है बाइक। तो इसके दोनों ब्रेक शू चिकने पड़ गए हैं, ये देख रहे होंगे, किनारे बन गए इन पे, दिखाई दे रहा होगा इस तरीके से। तो इन्हें हम ठीक करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे। तो ये आरी का ब्लेड है, इससे हम ब्रेक शू पे कट लगाएंगे। तो कट लगा के आपको दिखाएंगे किस तरीके से लगाना है। अगर आपके पास ग्लाइंडर हो तो ग्लाइंडर से भी लगा सकते हैं। तो ये हम इससे लगाएंगे, आरी के ब्लेड से। तो आरी के ब्लेड से इस तरीके से कट लगाना है इसमें, इस तरीके से देख रहे होंगे। इस तरीके से कट लगाना है इसमें, ब्रेक शू में, दोनों में अच्छे तरीके से, ज़्यादा गहरे भी नहीं लगाने हैं, देख रहे होंगे। तो इस तरीके से कट लगाए हैं हमने दोनों ब्रेक शू पे, इधर भी लगाए हैं। तो ज़्यादा गहरे नहीं लगाने, इसी मात्रा में लगाने, हल्के। और आपको ये निशान दिखाई दे रहे होंगे इस पे, ये वाले। तो ये हम ये रेगमाल की मदद से इस पे लगाएंगे, इसे ठीक करेंगे पहले। इस तरीके से रेगमाल लगा देना है दोनों ब्रेक शू पे, ताकि ये निशान मिट जाए। तो हमने इस पे रेगमाल लगा दिया दोनों तरफ। अब इसे करेंगे फिट हम, और हल्का सा रेगमाल इसके हब में लगा देंगे इस तरीके से साफ। तो पहिया फिट कर दिया है बाइक का हमने। तो अगर चू चू की आवाज़ आए तो इस तरीके से कट लगा देना चाहिए आरी के ब्लेड से। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।